गुड इवनिंग एवरीवन। सो ये मैं आज आया हूँ कि छुट्टी में। सो ये जगह है हमारा मंदिर के थोड़ा 2-3 घंटे के दूर में है। सो यहाँ पे पैराशूट लैंडिंग होता है, दिन में समय पैराशूट रहता है। तो ये आज रात का व्यू है, इट्स वेरी ब्यूटीफुल। वी रियली enjoy a lot. So hope you enjoy this view. Okay, bye bye and take care everyone.